भारत माता की, भारत माता की। मंच पर उपस्थित पूज्य स्वामी निखिलेश्वरानंद जी, हमारा साथी भाई श्री नवजोत, मंत्रिमंडल ना साथियों, संसद सदस्य श्रीओ, धारा सभ्य श्रीओ, कॉरपोरेशन ना सर पदाधिकारियों, रमत गमत क्षेत्र गुजरात नो गौरव वधारनार सौ रमतवीरो अने स्वामी विवेकानंद जी ने 150मी जयंती निमित्ते जो मने जुस्ता दी भरेल सौ वाला नौजवान मित्रों, आजे पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी ने जन्म जयंती है। 19मी सदी में आ देश में त्रण चिंतन धाराओं चाली। एक चिंतन धारा महात्मा गांधी ने, बीजी चिंतन धारा राम मनोहर लोहिया ने, अने त्रीजी चिंतन धारा पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी ने। अने त्रणे चिंतन धाराओ एनो एक ज निष्कर्ष निकलतो हतो के छेवाड़ा ना मानवी नी सेवा, दरिद्र देवो भव, दरिद्र नारायण नी सेवा। अने आजे जारे स्वामी विवेकानंद जी ने 150मी जयंती उजवी रहा है त्यारे स्वामी विवेकानंदे पण दरिद्र नारायण नी सेवा माटे नी वात करी हती। अने आखा रामकृष्ण मिशन नी रचना शोषित पीड़ित वंचित एना कल्याण ने माटे करी हती। स्वामी विवेकानंद जी ना स्मरण साथे हूँ मारी बात ने आगळ वधारवा मांगु छु। मित्रों, मारू ए सौभाग्य रह्यु छे के नानी उम्र में रामकृष्ण मिशन ना परम सानिध्य में रह्यो। आजे रामकृष्ण मिशन ना बड़ा जे छे पूज्य आत्मस्थानंद जी एमना चरणों में बेसीने मने मारा युवानी काल में शिक्षा दीक्षा ना संस्कार मळ्या हता। तो एक प्रकारे हूँ आ परंपरा में उछरेलो मानवी छु। स्वामी विवेकानंद जीए जो केटली आगाहीओ करी हती ए आगाहीओ ने समझवानी आवश्यकता छे। एमने पोताना माटे एमने एक लेख लख्यो हतो अने लेख में लख्यु हतु तो हूँ 40मी वर्षे देह त्याग करीने अनंत यात्रा पर चाल्यो जईश। 40 वर्ष की उम्र पहला नो आ नौजवान सन्यासी आ तेजस्वी व्यक्तित्व जेना नखमा पर रोग न होय एम के जो हूँ 40 वर्षे विदाय लईश तो कोई ने पण गले उतरे बात नहोती। परंतु हकीकत बनी कि ठीक 40 वर्षे स्वामी विवेकानंद आज जगत ने छोड़ी ने देह त्याग करीने अनंतनी यात्रा पर विदाय थया। स्वामी विवेकानंदे बीजी बात करी थी 1897 में शिकागो ने विश्व धर्म परिषद पछी
જ્યારે હિન્દુસ્તાન પાછા આવ્યા, મદ્રાસના બંદરે ઉતર્યા, અને મદ્રાસના બંદરે ઉતર્યા ત્યારે ત્યાંના એક સન્માન સમારંભમાં સ્વામીજીને બોલવાનો અવસર મળ્યો. વિશ્વ ભ્રમણ કરીને આવ્યા હતા, અમેરિકામાં ડંકો વગાડીને આવ્યા હતા, આખા વિશ્વને ભારતની આધ્યાત્મિક શક્તિનો સ્વીકાર કરવો પડે એવું તેજ પુંજ પાથરીને આવ્યા હતા. એ વિવેકાનંદજીએ મદ્રાસની ધરતી પર કહ્યું હતું 1897. એમણે કહ્યું હતું કે મારા દેશવાસીઓ, તમારા બધા જ ઈશ્વરોને, તમારી બધી દેવી દેવતાઓને, તમારા બધા જ ભગવાનોને 50 વર્ષ માટે સુવાડી દો, એ બધું ભૂલી જાઓ, માત્ર ને માત્ર 50 વર્ષ માટે એકમાત્ર દેવીને યાદ રાખો, એકમાત્ર માતાને યાદ રાખો, એકમાત્ર અનુષ્ઠાન કરો, એકમાત્ર ઉપાસના કરો, એ ફક્ત ને ફક્ત ભારત માતાની કરો, બાકી બધા તમારા ઈષ્ટ દેવતાઓને ભૂલી જાઓ. આવું સ્વામી વિવેકાનંદે કહ્યું હતું 1897. સ્વામી વિવેકાનંદ આ આગાહી કરે, 50 વર્ષનો ટાઈમ બતાવે, અને ઠીક 50 વર્ષ પછી 1947 આ ભારત આઝાદ થાય. આ ઘટના શું બતાવે છે? હું 40 વર્ષ પછી અનંત યાત્રાએ જઈશ એમ કહેનાર સ્વામી વિવેકાનંદ 40 વર્ષે વિદાય લઈ લે. 50 વર્ષ ભારત માતાને યાદ કરો અને 50મા વર્ષે ભારત સ્વતંત્ર થાય. એનો અર્થ એ આ મહાપુરુષની દિવ્ય વાણીમાં કોઈક શક્તિ રહેલી છે. એમણે ત્રીજી દિવ્ય વાણી કરી હતી અને એમણે કહ્યું હતું કે હું મારી નજર સામે જોઉં છું કે મારી ભારત માતા જગતગુરુના સ્થાને બિરાજમાન થશે, અમારી ભારત માતા વિશ્વગુરુ બનશે, મારી ભારત માતા સમગ્ર જગતનું સુકાન સંભાળશે. આ શબ્દો સ્વામી વિવેકાનંદે કહ્યા હતા. પણ આજે દેશની દશા જોઈએ ત્યારે પ્રશ્ન ઉઠે છે કે સ્વામી વિવેકાનંદની દિવ્ય વાણી તો ખોટી પડે નહીં, ક્યાંક જો ખૂટે છે તો આપણામાં ખૂટે છે. આ દેશમાં કંઈક અવળો રસ્તો પકડાઈ ગયો છે, એના કારણે વિવેકાનંદ દિવ્ય વાણી આજે આપણે સિદ્ધ કરી શકતા નથી. ભાઈઓ બહેનો, સ્વામી વિવેકાનંદની 150મી જયંતિ ઉજવાઈ રહી છે ત્યારે, પંડિત દીનદયાળ ઉપાધ્યાયજીના જન્મ દિવસે એકત્ર આવ્યા છે ત્યારે, પ્રત્યેક યુવાન સંકલ્પ કરે કે ભારત માતાના એ જગતગુરુ બનવાના સપનાને સ્વામી વિવેકાનંદે જોયું હતું, એ સપનું સાકાર કરવા માટે આ દેશની યુવા પેઢી તૈયાર થાય, આ દેશની યુવા પેઢી આગળ આવે. ભાઈઓ બહેનો, કમનસીબે દેશ પાસે નેતૃત્વ જ નથી. આજે તો હિન્દુસ્તાનની દશા એવી છે કે ન તો નીતિ છે, ન નેતા છે, કે ન તો નિયત છે. આ ત્રણેય પ્રકારની ખોટ જ્યાં હોય એ દેશ પ્રગતિ ન કરી શકે. ભારત તો કમનસીબ જુઓ, ભારતના પ્રધાનમંત્રી આ દેશની જનતાને સંબોધન કરવા માટે આવે. રાષ્ટ્રજોગ સંબોધન હોય ત્યારે સમગ્ર વિશ્વનું ધ્યાન હોય, એમના એક એક શબ્દ દેશને માટે પ્રેરણા હોય. પરંતુ કમનસીબી જુઓ કે પ્રધાનમંત્રી બોલવાનું પૂરું કરે પહેલા એમના એકે એક શબ્દના લોકોએ લીરે લીરા ઉડાવી દીધા. આનાથી વધારે ભારતનું કમનસીબ કહ્યું હોય મિત્રો. અને પ્રધાનમંત્રી એમ કે પૈસા ઝાડ પર ઉગતા નથી. આ તમારે માટે સમાચાર હતા ભાઈ. તમે બધા મિત્રો તમારી કોલેજમાં એક ઠરાવ પસાર કરો અને ઠરાવ પસાર કરીને પ્રધાનમંત્રીને મોકલો કે આપે અમારું જ્ઞાનવર્ધન કર્યું એ બદલ આભાર.
प्रधानमंत्री जी तमने लागत हे कि पैसा झाड़ पर उगता नहीं पण देश ने बराबर खबर पड़े छे कि झाड़ माथी कोयलो तैयार थाय छे अने तमे कोयला माथी रुपया बनावो छो। भाई बहने केव दुर्भाग्य छे देश नु केव दुर्भाग्य छे अपना त्या घर नी बार कोलसा नो थेलो पड़ो है ने तो कोई गरीब भिखारी पण हाथ ना लगावे। आ दिल्ली नी सरकार 2 लाख करोड़ नो कोयलो हजम करी गई 2 लाख करोड़। भाई बहनों नैतिकता नो अधपतन आ देश माटे सौथी मोटो पड़कार छे। आ देश माटे मोटा में मोटू संकट छे। आ देश नी युवा पीढ़ी ने दिशा कौन आपसे? आ दिशा आधार व्यक्तित्व क्या थी मरशे? अने त्यारे वारंवार स्वामी विवेकानंद जी नो स्मरण करवानी आवश्यकता उभी थाय छे। भाई बहनों हमरा नवजोत जी पूछता हता तमने 1 करोड़ लोगों ने रोजगार अपनी बात करी थी। मित्रों आप विचार करो कि जो गुजरात ने अपने विकास ना रस्ता पर न ले गया होत तो गुजरात ना नौजवानों क्या होत? रोजी रोटी कमावा माटे हिंदुस्तान ना शहरों में भटकवू पड़त होत, कलकत्ता ने चालियों में रहू पड़त होत, मुंबई नी अंदर फुटपाथ पर गुजारो करीने रोजी रोटी माटे बलखा मारवा पड़ता होत। तमे हिंदुस्तान ना कोई पर खूणा में जाओ कोई गुजराती त्या रोजी रोटी कमावा माटे ने जवू पड़ू हो एवी घटना जबलने जोवा मळे। मित्रों अपना माटे गर्व नी बाबत छे। अने आजे गुजरात नो कोई पण जिलो एवो नथी के हिंदुस्तान ना कोई जिला नो व्यक्ति त्या रोजी रोटी कमावा माटे पोतानुं वतन छोड़ीने आव्यो ना होय। मित्रो नानी सोनी सिद्धि नथी। भारत ना खूणा नो कोई पण नागरिक जारे बधीज आशाओ छूटी जाए रोजी रोटी माटे बधाज अवसरो समाप्त थई जाए त्यारे आजे हिंदुस्तान ना रहे खूणामा एक मात्र आशानु किरण होय तेने गुजरात होय छे। ए रोजी रोटी कमावा माटे गुजरात आवे छे। भाई बहनो गुजरात ने बदनाम करवा माटे केट केटला प्रयास थया छे, केट केटला कारसा रचाया छे। अरे जवान जो दीकरी के दीकरो कोई आसाम थी निकलो होय, कोई लखनऊ थी निकलो होय के कोचीन थी निकलो होय, एनी माने चिंता थती होय के छोकरो नानी उम्र में जई रह्यो छे सलामत तो छे के नहीं। मोबाइल नो जमानो छे, मां बबे कलाके फोन करीने पूछती होय कि बेटा गाड़ी केटले पहुंची, अने दीकरो पण माने कहते मां चिंता ना कर हूँ निराते मारी सीट पर बैठो जो अने कई चिंता जेवू नथी। छता माने चेन न पड़े मां पूछा करे कि गाड़ी केटले पहुंची, अने दीकरो जारे के कि बस मां हवे 1/2 कलाक में गाड़ी गुजरात में एंटर थसे तो मां तरते ज के हाश बेटा चल तो हवे हूँ सुई जाऊ, हाश बेटा चाल हवे सुई जाऊ छू, गाड़ी गुजरात में प्रवेशी गई, बस हवे मने चिंता नथी। आखा देश नी माताओ सुख ने चैन नी जिंदगी जीवी सके ए गुजरात नी ऊंचाई आपणे प्रस्थापित करी छे। भाईओ एक हास्कार अनुभवे भारत सरकारे आंकड़ा बार पड़ा के समग्र देश में गया 7 वर्ष में कुल जो रोजगार मळ्यो छे एमांथी 72% रोजगार एकला मात्र गुजराते आप्यो छे, अने 28% मां आखू हिंदुस्तान। आप विचार करो दशा केवी छे। प्रधानमंत्री जी
अहीं तमारी पार्टी ना चेला चपाटाओं ने कहो, एमने समझाओ के स्पर्धा करनी हो स्पर्धा करनी उठाओ, गुजरात साथे विकास ने स्पर्धा करो। प्रधानमंत्री तमे 1 लाख लोगों ने रोजगार आपो, हूं गुजरात में 1 लाख लोगों ने रोजगार आपो। तमे हिंदुस्तान में 1 करोड़ ने आपो, हूं 1 लाख गुजरात में 1 करोड़ ने आपो। आओ प्रधानमंत्री स्पर्धा करिए। पण विकास की स्पर्धा नहीं करवी, जूठाणा फैलावे जूठाणा। नौजवान मित्रों, हूं फरफरिया वेची ने वचनों आपने छेतरपिंडी करवा वाला लोगों थी तमने चेतवु छु। नक्कर हकीकतों आधार पर जाहिर जीवन चालतो होइश। आई बैठेला बता नौजवानों नु कहू छु, गुजरात नो कोई पण नौजवान युवक के युवती कोई धंधो रोजगार करवा मांगतो होय, व्यवसाय में पदार्पण करवा मांगतो होय, एने गेस्ट हाउस बनावू होय, होटल बनावी होय, रेस्टोरेंट बनावी होय, एने ट्रक चलावो होय, जीप चलावी होय, टैक्सी लावी होय, एने दुकान सर्वी होय, एने व्यापार शुरू करवो होय, एने दवाखानु चालू करवो, एने वकीलात चालू करवी होय, एने कोई कारखानु चालू करवो होय, अने बैंक में लोन लेवा जाए तो बैंक एनी पासे एनो प्रोजेक्ट पसंद पड़ी जाए, बैंक ने लागे कि आ पैसा आपवा जेवो प्रोजेक्ट छे, तो पैसा आपता पहला बैंक शू कहे कि भाई बधुं बराबर छे, आ 2-5 करोड़ रूपया एमने तने ना आपीए, कोई गेरंटर जोईए। अने पेलो जवानियो काका मामा फोई फुआ पासे जाए कि तमारी पासे जमीन छे, जरा मारा गेरंटर बनो। लगभग बड़ा छोकराओं ने सगा वाला ना पाड़ी दे कि भाई आमा तो न पड़ाए, आ बैंक नो मामलो छे, न करे नारायण अने तारू डावडू डूबी गयो तो जेल में जवानो अमारो वारो आवे। कोई गेरंटर न बने दोस्तों, तमारो सगो भाई गेरंटर न बने। गुजरात ना नौजवानों, आज आ स्वामी विवेकानंद जी 150वीं जयंती निमित्ते हूँ सार्वजनिक रीते जवाबदारी की घोषणा करवा मांगु छु कि गुजरात नो कोई पण नौजवान युवक के युवती पोताना धंधा रोजगार माटे बैंक में लोन लेवा जशे अने गेरंटर नी जरूरत छे तो मारी सरकार एनी गेरंटर बनशे। दोस्तों, नानो निर्णय नथी, अने आ निर्णय हूँ एटला माटे नथी करतो कि मारी सरकार मां तिजोरी उछाला मारे छे, हूँ आ निर्णय एटला माटे करू छु कि मने मने मारा गुजरात ना युवक युवतियों में भरोसो छे। दोस्तों, मने विश्वास छे एक काणी पाणी लोको चोरी नहीं करे, मने भरोसो छे। आ 2G स्पेक्ट्रम करनाराओ जी जमात नथी, आ कोयला काम करनाराओ नी जमात नथी, अने आ धरती एवी छे। जारे स्वामी विवेकानंदे समग्र देश नु भ्रमण कर्यो त्यारे सौथी लांबो समय ए गुजरात नी धरती पर रह्या हता, आपणा बड़ोदरामां रह्या हता, अने जे घर मां स्वामी विवेकानंद रह्या हता ए मकान में रामकृष्ण मिशन ने आप्युं छे, जेथी करीने रामकृष्ण मिशन द्वारा विवेकानंद नो संदेश पहोंचाड़वानुं काम थाय। अरबों खरबों रूपयानी संपत्ति छे, पण एटला माटे के समाज जीवन में प्रेरणा एमांथी मळती होय छे, अने प्रेरणा ना आधारे पर आपणे प्रगति नी राह चित्ता होय छे। भाईओ बहनों, गुजरात नौजवानों ना भाग्य ने बदलवाने अने नौजवानों द्वारा गुजरात ना भाग्य ने बदलवा माटे नी अमारी पहल छे। अमे गुजरात ना गामो गाम विवेकानंद युवा केन्द्रों नी रचना करी छे।
जेवो विवेकानंद नाम पर मैं ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन शुरू करियो, एक महीना ना टूंका गाड़ा मां गुजरात ना गामड़ाओं मां शहरों मां वोर्डों मां 14,000 गामों मां ऑनलाइन विवेकानंद युवा केंद्र नो रजिस्ट्रेशन थई गयो। आ नानी सुनी घटना थी मित्रों, अने विवेकानंद आध्यात्मिक खोज में निकलेला युवाओं ने कहता था कि भाई तू हमने अध्यात्म आध्यात्म रवा दे, पहला जा तन ने मन तंदुरुस्त करीने आओ, जा फुटबॉल रम, जा ए फुटबॉल रम में मोकलता था। बंगाल में फुटबॉल वधारे प्रसिद्ध हो ना करे, फुटबॉल कहता अपनी बाजू हो तो क्रिकेट कहू होते हमने, पर भाइयों बहनों एक खेलना मैदान में जवा आह्वान करता था। अने विवेकानंद जी ना बाकी सपना साकार करवानो काम आपणे करता रहीशु, पण एक काम करी शकाय एवुं छे त्यांथी शरूआत करीए। अने तेथी गुजरातना बधा ज गामोमां विवेकानंद युवा केन्द्र द्वारा रमत गमतनी प्रवृत्ति थाय, क्रिकेट पॉप्युलर हो तो क्रिकेट रमाय, वॉलीबॉल पॉप्युलर हो तो वॉलीबॉल रमाय, शतरंजनी रमत पॉप्युलर तो शतरंजनी रमत रमाय, परंतु आपणा खेला युवको मैदान बावे। मित्रों खेलनारा बधा कदाच खेलाड़ी बने के न बने, मारा शब्दों नोंधी राखजो, खेलनारो प्रत्येक व्यक्ति खेलाड़ी बने के न बने, पर मारो विश्वास छे खेलनारो प्रत्येक व्यक्ति खेलदिल 100% बने। मित्रों खेलदिल बनवो एक खिलाड़ी बनवा करता पान मोटी सिद्धि छे। स्पोर्ट्समैन बनवो अने स्पोर्ट्समैन स्पिरिट आपवो ए जीवन नी महामूली मूड़ी छे। अने एटले ज कहूं छूं के प्रत्येक खेलनारो व्यक्ति खिलाड़ी बने के न बने, पर प्रत्येक खेलनारो व्यक्ति खेलदिल अवश्य बने। अने जारे समाज जीवन में खेलदिली होय स्पोर्ट्समैन स्पिरिट होय तो समाज ना बधा ज प्रश्नों आपो आप निवेड़ो निकली जातो होय छे। मित्रों अने तेथी भावी भारत ने माटे स्पोर्ट्समैन स्पिरिट खेलदिली ए समाज जीवन की आवश्यकता छे। अने एटला माटे विवेकानंद युवा केन्द्र द्वारा रमत गमत की प्रवृत्ति ने बल आपवानो मैं नक्की कर्यु छे। अने मारो तो मंत्र जे मित्रों जे खेले तेज खिले, जो खेलता नहीं है वो मुरझा जाता है। जे खेले तेज खिले, आपने खेल महाकुंभ नो कार्यक्रम करिए छे, 70,000 जवानियाओं ने अपने मैदान में उतारिए छे। हूँ स्कूलों में दर जून महीना में बालकों ने शाला प्रवेश माटे जतो हूँ छु, अने दरेक डिसेम्बर महीना में गुणोत्सव माटे 3 दिवस जतो हूँ छु। रिलीजियस डे वर्ष में 6 दिवस हूँ प्राथमिक शाला में बालकों वच्चे गाळू छु, ए मारा जीवन माटे एक औषध छे। एटला माटे हूँ काम करू छु, मने अनेरो आनंद आवे छे। अने हूँ अनिवार्यपणे प्रश्न पूछू छु बालकों ने कि तने दिवस में रमत गमत रमवाने कारणे केटली वार शरीर में परसेवो थाय छे। मित्रों जाणीने दुख थाय के अनेक घरना बालको एवा छे के जेने शरीर में परसेवो कोने कहेवाय एनी समजण सुद्धा नथी, कारण एर कंडीशन घर में उछरे छे, एर कंडीशन शाला में भणे छे, एर कंडीशन कार में आवे छे जाय छे, एने परसेवो शू कहेवाय एनी खबर सुद्धा नथी। मित्रों आ स्थिति मारे बदलवी छे, मारा गुजरात नो जवानियो दिवस में 4 वखत परसेवाथी रेप जेप थई जाय एवो मारु गुजरात बनावू छे, आ मारी मथामण छे दोस्त, एना माटे हुं मेहनत करू छु। भाईओ बहनो मैं एक निर्णय कर्यो छे, गुजराते अलग स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी बनावी छे। आ वक्ते मार्च महीनाना विधानसभा नी अंदर अमे ऑलरेडी स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी चालू कर दी थी। भाई जतिन सोनी एना वाइस चांसलर तरीके काम करे छे, अने तमारा वडोदरा जिल्लाना शिनोरना वती छे, अने ए जारे विद्यार्थी हता त्यारे एने हिंदुस्तान में एथलेट तरीके नाम कमायुं हतुं, जिम्नास्टिक में
એનું આખું કુટુંબ નામ કમાતું હતું. એ એનો નાનો ભાઈ, એની બહેન, એ નાના નાના ભૂલકા હતા ત્યારથી ઓળખું છું. અને આજે એ ગુજરાતની સ્પોર્ટ્સ યુનિવર્સિટીના વાઇસ ચાન્સેલર તરીકે ગુજરાતની અંદર રમત ગમતને પ્રોત્સાહન આપવાના છે. તમારા જ વડોદરા જિલ્લાનું સંતાન છે જે ગુજરાતને ગૌરવ અપાવશે એવો મારો વિશ્વાસ છે. અમે દરેક જિલ્લામાં સ્પોર્ટ સ્કૂલ ચાલુ કરવા માંગીએ છીએ. દેશમાં આ કન્સેપ્ટ જ નથી. આપણે ત્યાં દરેક જિલ્લામાં સ્પોર્ટ સ્કૂલ હોય, અને તો જ નહીં તો દર ચાર વર્ષે જયારે ઓલિમ્પિક આવે ત્યારે પછી આપણે એકબીજાને આંસુ લૂંટતા હોય છે, કેમ આવું થયું હશે, આપણને કેમ મેડલ નહીં મળતા હોય. ભાઈ, મેડલ કોઈની ભઠ્ઠીમાં તૈયાર નથી થતા હોતા. મેડલ નવજવાનોના પસીનામાંથી તૈયાર થતા હોય છે. કોઈ કારખાનાની ભઠ્ઠીમાં મેડલના બીબા ઢળતા નથી હોતા, અને મેડલના બીબા ઢળતા હોય છે ભારત માતાની ધૂળમાં અડોટવાથી, ભારત માતાની ધૂળમાં પસીનો પાડવાથી આ મેડલ તૈયાર થતા હોય છે. ભારતમાં કલંક મિટાવવું છે દોસ્તો, અને કલંક મિટાવવાનો રસ્તો છે દરેક જિલ્લામાં એક સ્પોર્ટ સ્કૂલ, રાજ્યમાં એક સ્પોર્ટ્સ યુનિવર્સિટી. અને મેં સ્પોર્ટ્સનો આ ક્ષેત્રે જે સ્કોલરશીપ આપીએ છે એમાં પણ બદલ કરી દીધો છે. જે લોકોને પહેલા 1800 રૂપિયા સ્કોલરશીપ મળતી હતી, તાજેતરમાં એના 2000 કર્યા છે. જેમને 1200 મળતી હતી એના 2000 કર્યા છે. એટલું નહીં, વ્યાયામના શિક્ષકો રમત ગમતની પ્રવૃત્તિ માટે બહાર જાય તેમને રોજનું ભથ્થું 30 રૂપિયા મળતું હતું. મેં એને 150 રૂપિયા કરી દીધું છે. મારે આખી બાબતને પ્રોત્સાહન આપવું છે, અને આ પ્રોત્સાહન દ્વારા જેમ રમત ગમતને પ્રોત્સાહન આપવું છે એમ સમાજ જીવનમાં નાના માણસને ડિગ્નિટીનો પણ વિચાર કરવો છે. આઈટીઆઈ આપણે ત્યાં આઈટીઆઈને કોઈ ગણે જ નહીં. અમે નક્કી કર્યું છે કે આઈટીઆઈના વિદ્યાર્થીઓના ડિગ્નિટી માટેનો વિચાર કરવો. અને ગુજરાતે પહેલી વાર એવો નિર્ણય કર્યો છે કે 8મા ધોરણ પછી જે 2 વર્ષ આઈટીઆઈ કરે એને ઇક્વિવેલન્ટ ટુ 10, અને 10મા પછી 2 વર્ષ જે આઈટીઆઈ કરે ઇક્વિવેલન્ટ ટુ 12, અને પછી એને ડિપ્લોમા એન્જિનિયરિંગમાં જવું હોય તો પણ વ્યવસ્થા છે, એને ડિગ્રી એન્જિનિયરિંગમાં જવું હોય તો પણ વ્યવસ્થા છે. આઈટીઆઈ કર્યું એટલે એના ભણવાના દરવાજા બંધ, એ માનસિકતા મેં બદલી નાખી છે. મિત્રો, અનેક પરિવર્તનો લાવવા છે. મારે ગુજરાતની યુવા શક્તિ દ્વારા એક ભવ્ય દિવ્ય ગુજરાતનું નિર્માણ કરવું છે, અને એમાં મને આપનો સાથ સહકાર જોઈએ. ભાઈ નવજોતજીએ સમય કાઢ્યો, બધા ખ્યાતનામ ક્રિકેટરો, વડોદરા અને ગુજરાતનું ગૌરવ, સારા રમતવીરો એ આજે આ સમારંભમાં આવ્યા, એમ લોકોનું હૃદયપૂર્વક સ્વાગત કરું છું. આપનો ખૂબ ખૂબ આભાર. ભારત માતા કી, ભારત માતા કી.